तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल इंडियन कॉइन मिल में। तो आज की ये वीडियो है Q&A नंबर 2। इसमें हम आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने वाले हैं। आपके द्वारा काफ़ी सारे सवाल हमें पूछे गए हैं, जिनमें हमने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सेलेक्ट किया है। तो अगर आपके पास भी कोई सवाल है तो आप हमें #AskICM लिखकर अपने सवाल को पूछ सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में अपना सवाल लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट करूँ इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले प्रश्न से। तो आज का पहला प्रश्न हमसे पूछा है विजय रावल जी ने। ये जानना चाहते हैं किंग जॉर्ज 6 के 2 आना के 1944 वाले सिक्के की कीमत। तो 1944 के किंग जॉर्ज 6 के जो 2 आना के कॉइन्स हैं, भारत में उस समय की 3 बड़ी मिंटों में तैयार किए गए थे, जिनमें बॉम्बे, कलकत्ता और लाहौर मिंट था। जी हाँ, लाहौर उस समय भारत का ही हिस्सा था। दोस्तों, 2 आने के इस सिक्के को निकिल और ब्रास की धातु से तैयार किया गया था। इनका वजन था 5.83 ग्राम। तो अब हम जान लेते हैं इन सिक्कों की क्या कीमत है। 2 आना के ऐसे अगर आपके पास बॉम्बे मिंट के सिक्के होंगे तो वर्तमान समय में आपको ऐसे यूएनसी कंडीशन वाले सिक्के के 200 रुपये तक मिल सकते हैं। अगर आपके पास लाहौर मिंट का सिक्का हो यूएनसी कंडीशन में तो आपको वर्तमान समय में इसके मिल सकते हैं 8,000 रुपये। और साथ ही अगर आपके पास ऐसा कोई कलकत्ता मिंट का सिक्का हो, ये काफ़ी ज़्यादा रेयर सिक्का है और इसकी वर्तमान समय में यूएनसी कंडीशन में कीमत है 25 से 30,000 रुपये के बीच में। तो इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा सवाल पूछा है गोपा कुमार जी ने। ये पूछना चाहते हैं 2016 में जारी हुए रघुराम जी राजन वाले 20 रुपये के 97W प्लेन इंसेट वाले नोट की क्या कीमत होगी। आप जिस नोट की बात कर रहे हैं ये एक रेयर नोट है और इसकी वर्तमान समय में जो कीमत है वो लगभग 400 रुपये से 500 रुपये के बीच में है। तो आगे बढ़ते हैं और लेते हैं हमारा तीसरा प्रश्न। हमारा तीसरा प्रश्न पूछा है अब्दुल रहमान जी ने। ये जानना चाहते हैं LK झा के हस्ताक्षर वाले 5 रुपये के हिरन वाले नोट की वर्तमान में क्या कीमत होगी। LK झा जी के हस्ताक्षर वाले ऐसे नोट 1967 से लेकर 1970 के बीच जारी किए गए थे और इस नोट के पिछले भाग पर 4 हिरन बनी होती हैं। LK झा जी के हस्ताक्षर वाले ऐसे नोटों को ग्रीन, लेवेंडर और ब्राउन कलर के साथ जारी किया गया था। LK झा जी के कार्यकाल में ही महात्मा गांधी जी वाले कॉमोरेटिव इशू वाले 5 रुपये के ऐसे नोट भी जारी हुए थे, जिसके पिछले भाग पर महात्मा गांधी जी की तस्वीर को छापा गया था। तो अब हम बात कर लेते हैं कि LK झा जी वाले 4 हिरन वाले नोटों की वर्तमान समय में क्या कीमत है। अगर आपके पास ऐसा कोई यूएनसी कंडीशन में नोट हो तो वर्तमान समय में आपको ऐसे एक नोट के 150 रुपये से 200 रुपये तक मिल सकते हैं। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पूछा है टेकीफाई मलयालम के द्वारा 1 आना 1941 किंग जॉर्ज 6 की क्या कीमत है। 1 आना वाले किंग जॉर्ज 6 के जो सिक्के हैं वो जारी हुए थे कॉपर और निकिल की धातु में और इनका वजन था 3.88 ग्राम। इन्हें बॉम्बे और कलकत्ता 2 मिनटों में बनाया गया था और 1941 के जो सिक्के हैं अगर आपके पास यूएनसी कंडीशन में मौजूद हो तो वर्तमान समय में आपको इसके 250 रुपये से 300 रुपये के बीच मिल सकते हैं। तो बढ़ते हैं हमारे 5वें प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमसे पूछा है कैफ अली जी ने और ये जानना चाहते हैं 5 रुपये और 2 रुपये के सिक्कों की वैल्यू। इनके 3 अलग अलग प्रश्न हैं। इनका सबसे पहला जो प्रश्न है वो है हैदराबाद मिंट का 5 रुपये का कॉइन 2004 का जो है उसकी क्या वैल्यू है। तो जिस सिक्के की आप बात कर रहे हैं वो बना हुआ है कॉपर और निकिल की धातु से और इसका वजन जो होता है वो होता है 9 ग्राम और ऐसे सिक्कों को 1992 से 2004 के बीच चलाया गया था। और जिस सिक्के की आप बात कर रहे हैं यानी 2004 वाले हैदराबाद मिंट वाले सिक्के की, ये काफ़ी ज़्यादा रेयर सिक्का है और वर्तमान समय में ऐसे सिक्के की जो कीमत है वो है 1500 से 2000 रुपये के बीच में, अगर आपके पास ऐसा यूएनसी कंडीशन वाला सिक्का हो। इसके बाद ये जानना चाहते हैं 2007 में जारी हुए 5 रुपये के क्रॉस वाले सिक्के की कीमत। क्रॉस वाला ये 5 रुपये का सिक्का ये भी काफ़ी रेयर सिक्का है और कलकत्ता मिंट में ही सिर्फ इस सिक्के को जारी किया गया था और इसे जारी किया गया था फेरिक स्टेनलेस स्टील। इसका वजन जो था वो था 6 ग्राम और इसकी जो यूएनसी कंडीशन में कीमत है वो है 800 रुपये। और इनका अगला प्रश्न है कि 2004 में 2 रुपये का कलकत्ता मिंट वाला जो सिक्का है उसकी यूएनसी कंडीशन में क्या कीमत है। तो 2 रुपये के जिस सिक्के की आप बात कर रहे हैं वो एक काफ़ी ज़्यादा रेयर सिक्का है और वर्तमान समय में ऐसे एक यूएनसी कंडीशन वाले सिक्के की जो कीमत है वो है 1000 रुपये से लेकर 1500 रुपये। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ।
इसके बाद हमारा अगला प्रश्न पूछा है विपिन कुमार जी ने। इनका प्रश्न है कि मेरे पास 5 रुपए का ट्रैक्टर वाला नोट है और मुझे ये 5 लाख रुपए में सेल करना है। दोस्तों ऐसे 5 रुपए के ट्रैक्टर वाले नोट जो है सबसे पहले एस जगन्नाथन जी के समय में चलाए गए थे और ये नोट जारी हुए थे 24 मार्च 1975 को। दोस्तों 5 रुपए के ऐसे ट्रैक्टर वाले नोट के पीछे आप ट्रैक्टर चलाता हुआ किसान और उगता हुआ सूरज देख सकते हैं। इस नोट के बारे में काफ़ी सारी ऐसी वीडियो YouTube पर मौजूद हैं जिनमें लोगों ने इस नोट के बारे में काफ़ी सारी भ्रामक बातें फैलाई हुई हैं। YouTube पर अपने कुछ व्यूज़ बढ़ाने के लिए लोगों ने काफ़ी सारी फर्जी वीडियो इस नोट के बारे में बनाई हुई हैं और उन लोगों का ऐसा कहना है कि ये नोट काफ़ी ज़्यादा रेयर है और ट्रैक्टर वाले नोट के आपको लाखों रुपए तक मिल सकते हैं। पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ट्रैक्टर वाला ऐसा नोट काफ़ी कॉमन नोट है और काफ़ी भारी मात्रा में इन नोटों को जारी किया गया था और कुछ समय पहले तक ऐसे नोट आम चलन में थे। और ऐसे कॉमन 5 रुपए के ट्रैक्टर वाले नोट जो हैं इनमें सबसे कीमती जो नोट माने जाते हैं और वो नोट हैं अमिताभ घोष और वाई.वी. रेड्डी जी के समय में जारी हुए नोट। और इनमें भी कुछ स्पेशल वेराइटी हैं जिन्हें कीमती माना जाता है और इनकी जो कीमत है वो लगभग 300 रुपये से 500 रुपये के बीच में है। और इसके साथ ही अगर आपके पास कोई एरर वाले नोट हो या तो फैंसी सीरियल वाले नोट हो तो वो आपको कुछ अच्छी कीमत दिला सकते हैं, पर उनकी भी कीमत कुछ हज़ार तक ही जाएगी, वो लाखों रुपए तक में तो नहीं बिकेंगे। तो इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पूछा है हरजीत सिंह जी ने और ये जानना चाहते हैं 1913 के किंग जॉर्ज फिफ्थ के 1 रुपी सिल्वर कॉइन की वैल्यू। तो 1913 के जो कॉइन हैं वो बॉम्बे और कलकत्ता दोनों ही मिंटों में तैयार किए गए थे और अगर आपके पास ऐसा कोई सिक्का यूएनसी कंडीशन में हो तो आपको ऐसे सिक्के के 1200 रुपये तक मिल सकते हैं, चाहे वो बॉम्बे मिंट का हो या कलकत्ता मिंट का हो, दोनों की कीमत एक समान है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है राहुल श्रीवास्तव जी का और इन्हें जानना है 1 रुपए के मनमोहन सिंह वाले नोट के बारे में। इन्हें 1978 में जारी हुए डॉक्टर मनमोहन सिंह वाले नोट की वैल्यू जाननी है। तो इस नोट की वर्तमान में जो वैल्यू है वो है 20 रुपये से 40 रुपये के बीच में, अगर आपके पास ऐसा यूएनसी कंडीशन वाला नोट हो। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पूछा है नरेंद्र शाह जी ने और इनका भी प्रश्न 1 रुपए के नोट से ही जुड़ा हुआ है और इनका प्रश्न है कि मेरे पास 1 रुपए के 1964 के भूतलिंगम जी वाले नोट मौजूद हैं यूएनसी कंडीशन में, मैं इन नोटों को कितने रुपए में सेल कर सकता हूँ। तो नरेंद्र जी आप जिस नोट की बात कर रहे हैं ये नोट काफ़ी ज़्यादा रेयर है और भूतलिंगम जी वाले ऐसे नोट काफ़ी ऊंची कीमत पर सेल हो सकते हैं और ऐसे एक यूएनसी कंडीशन वाले नोट की जो कीमत है वो है 12,000 रुपये से 13,000 रुपये के बीच में। इसके बाद लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमसे पूछा है मुकेश कुमार जी ने। ये जानना चाहते हैं 1901 के 1 क्वार्टर आना की वर्तमान समय में क्या वैल्यू है। 1 क्वार्टर आना वाले ऐसे सिक्कों को कॉपर की धातु से तैयार किया जाता था और इनका वजन था 6.5 ग्राम और इन सिक्कों को बॉम्बे और कलकत्ता की मिंटों में तैयार किया जाता था। पर 1901 का जो सिक्का है वो केवल कलकत्ता की मिंट में ही तैयार किया गया था और यूएनसी कंडीशन में अगर आपके पास 1901 का सिक्का हो तो आपको इस सिक्के के 1,000 रुपये से 1,200 रुपये तक मिल सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है मिस्टर आलम जी का और ये जानना चाहते हैं 1988 वाले 10 पैसे की मार्केट वैल्यू क्या है। तो 10 पैसे की जिस सिक्के की बात आप कर रहे हैं इनमें 2 धातुओं का मिश्रण होता था, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम, और इस सिक्के का वज़न होता था 1.75 ग्राम। और 1988 के जिस सिक्के की आप बात कर रहे हैं उसकी वर्तमान समय में जो कीमत है वो 10 से 15 रुपए के बीच में है। तो ये थी आज की Q&A वीडियो और अगर आप भी ऐसे कोई सिक्के सेल करना चाहते हैं तो हमारी आई बटन में दी हुई वीडियो को आप देख सकते हैं। वहाँ हमने बताया है आपको कि कैसे आप सिक्कों और नोटों को सेल कर सकते हैं। इसके साथ ही आप हमारी वेबसाइट indiancoinmill.com पर भी आ सकते हैं और अपने पुराने नोट और सिक्कों के एड्स पोस्ट कर सकते हैं। और अगर कोई बायर इंटरेस्टेड होगा आपके सिक्कों और नोटों को बाई करने के लिए तो यहाँ से आपको वो डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकता है। हमारी वेबसाइट को जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमारी वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक आपको वहाँ पर दिया हुआ है। आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारी वेबसाइट पर डायरेक्टली आ सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप गूगल पर indiancoinmill.com सर्च करेंगे तो वहाँ से भी आप हमारी वेबसाइट पर डायरेक्टली आ सकते हैं। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है
तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके अभी हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक घंटी बन के आएगी, उसे भी आप ज़रूर क्लिक कर दें ताकि जैसे ही हम नई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप हमारे वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आपका दिन मंगलमय होगा।